बहुरी बंदी खलगन सत्य भाए, जे बिनु काज दाहिन हूँ बाए। पर हित हानि लाभ जिनके रे, उजरे हरस विषाद बसेरे। हरिहर जसरा केसरा होते, पर अकाज भट सहज बाहु से। जे पर दोष लखई सहसा की, पर हित घृत जिनके मन माखी। अब मैं सच्चे हृदय से, सच्चे भाव से दुष्टों को भी प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन दूसरों का अहित करते हैं, दूसरों का अहित करते हैं, दूसरों की हित का हानि करते हैं, जिनके दृष्टि में दूसरों के लिए लाभ नहीं है, दूसरों के उजड़ने में जिन्हें हर्ष होता है, जो हरि और हर भगवान विष्णु और शंकर का यश का वर्णन जहाँ होता है उसमें बाधा देते हैं, जो दूसरों की बुराई करने में सहस्त्रबाहु के समान है, जो दूसरों को दोषों को हजार आंखों द्वारा देखते हैं और दूसरों के काम को बिगाड़ने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। जैसे घृत में मक्खी गिर जाती है और घृत को खराब कर देती है, उसी प्रकार से मक्खी तो स्वयं मर जाती है, पर दुष्ट लोग बने बनाए काम को बिगाड़ देते हैं। तो तेज किसान रोष मह शेषा, अवगुण घन धनी धनेशा। उदय केत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवत जी के। पर अकाज लग तन परिहरहि, जिम हिम उपल कृषि दल घरहि। बंदम खल जस शेष सरोसा, सहस बदन बर नहीं पर दोषा। जो अग्नि में क्रोध और यमराज के समान है, पाप और अवगुण में धन और कुबेर के समान है, जिनकी बढ़ती हुई सभी का हित का नाश करने वाले केतुओं के समान है, जो कुंभकर्ण के समान सोते रहने में ही भलाई समझते हैं। जैसे ओले खेती का नाश कर देते हैं, आप भी गल जाते हैं और दूसरों का भी काम बिगाड़ने में अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। शेष जी के समान प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं, उन दुष्टों को भी मैं प्रणाम करती हूँ। पुण्य प्रणमो पृथुराज समाना, पर यज्ञ सुनहि सहस दस काना। बहुर सक्र सम बिनवौ तेहि, संतत सुरानी कहित जेहि। बचन वज्र जेहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। पुनः उन राजा पृथु को प्रणाम करता हूँ, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे और 10,000 कानों से दूसरों को पापों को सुनते थे। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदिरा के समान हितकारी मालूम पड़ती है और जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरे को दोषों को देखते हैं, उनका भी मैं प्रणाम करती हूँ। उदासीन अतिमित हित, सुनत जरहि खल रीति। जानि पान जुग जोर, जन विनती करई सप्रीत। दुष्टों की ये रीत है कि वे उदासीन शत्रु और मित्र किसी का भी हित सुन करके जलते हैं। ये जानकर दोनों हाथ जोड़कर सब जनों को मैं प्रेम पूर्वक प्रणाम करता हूँ और विनय करता हूँ। मैं अपनी दिस कीन्ह निहोरा, तिन निजोर न लाऊ भोरा। बायस पलिहहि अति अनुरागा, होई निरामिस कबहु की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती कर दी है, परंतु अपनी ओर से कभी वो नहीं चूकेंगे। जैसे कौवों को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वो कभी क्या मांस का त्याग कर सकते हैं। बंदो संत सज्जन चरणा, दुख प्रद उभय बीच कछु वरना। बिछुरत एक प्राण हर लेहि, मिलत एक दुख दारुन देहि। अब मैं उन संत और असंत के साथ चरणों का प्रणाम करता हूँ, वंदना करता हूँ, जो दोनों ही तरह से दुख देने वाले हैं। मिलते हैं तो
कुछ ऐसा दारुण दुख देते हैं और बिछुड़ते हैं तो मरने के समान दुख देते हैं। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोक जिम गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। अन्न भले भले निज निज कर तोति, लहत सुजस अवलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु, गरल अनल कलिमल सर व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जय भावनी कते सोई। संत और असंत जगत में दोनों ये पैदा होते हैं। दोनों कमल की तरह, जैसे पानी में कमल खिलता है और पानी में जोंक पैदा होती है, उसी तरह से दोनों के अलग अलग गुण होते हैं। जोंक शरीर का स्पर्श करती है तो खून चूसती है, और कमल मिलता है तो कमल साधु के समान स्पर्श से सुख देता है। इसी तरह से असाधु मदिरा के समान है, जो दोनों उत्पन्न करने वाला है। जगत रूपी अगाध समुद्र में एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन की अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भलो भलाई पै लहै, लहै निचाय नीचो। सुधा सराहिय अमृता, गरल सराहिय मीचू। कहते हैं भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच को नीचता ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना करने से कोई अमर नहीं होता है, और विष की मारने में कोई कसर नहीं छोड़ती है। विष ऐसा होता है जो मारेगा ही। खल अघ अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों का और साधुओं के गुणों की कुछ कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र के समान हैं, जिससे मैंने कुछ उनका दोष और गुणों का वर्णन किया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण करना और त्याग करना हो नहीं सकता है। भले उपोच सब विधि उपजाए, गण गुण दोष वेद विल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे का सभी ब्रह्मा से पैदा किए हुए हैं, सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की ये सृष्टि गुण और अवगुणों से बराबर सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजात कुजाति। दानव देव ऊंचे अर नीचू, अमीय सुजीवन माहुर मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य लक्ष्य रंक अवनीसा। काशी मगसुर सर क्रम नासा, मरु मारब महिदेव गवासा। सरग नरग अनुराग विरागा, निगम निगमागम दोष निगमागम गुण दोष विभागा। सुख दुख पाप पुंज दिन रात, साधु असाधु, कुजातु सुजातु, दानव देवता ऊंच नीच, सभी की अमृत विष सुजीवन, माया मृत्यु ब्रह्म जीव ईश्वर, सभी संपत्ति दरिद्रता, राजा रंक, काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग्य, सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुणों का दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोष में, विश्व कीन करतार। हंस संत गुण गहहि पे, परिहर बारी विकार। विधाता ने जड़ चेतन को विश्व के गुण दोष के समान रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष को जल में से छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुण ही मन राता।
काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले हो प्रकृत बस चुकई भलाई। सो सुधार हर जन जिम लेहि, दल दुख दोष बिमल जसु देहि। खलहु करहि भल पाए सुसंगु, मिटई न मलिन स्वभाव अभंगु। विधाता जब इस प्रकार का हंस को विवेक देते हैं तो हंस सब दोषों को छोड़ करके समुद्र में से, क्षीर सागर में से अपने दूध को अलग कर लेता है और अपने स्वभाव की प्रबलता से साधु भी मायावश होकर के कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। भगवान के भक्त जैसे उस चूक का सुधार करते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पा करके भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग ना होने वाला मनिल स्वभाव नहीं मिटता है। लखी सुबेश जग वंचक दे जेऊ, बेस प्रदाप पूजी हहीं तेऊ। उघरहि अंत न होय निबाहु, काल नेम जिमि रावण राहु। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से लोग पूजने लगते हैं, परंतु एक ना एक दिन वो चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता है, जैसे कालनेम रावण और राहु का हाल हुआ। किए ही कुबेश साधु सन मानु, जिमि जग जमवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगत लाहु, लोक कहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। ये बात लोक में वेद में विदित है और सभी लोग इस बात को जानते हैं। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, की चहि मिलहि नीच जल संगा। गगन चढ़ई जल पवन प्रसंगा, की चहि मिलहि नीच जन संगा। साधु असाधु अधन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनगारी। धूम कुसंगत कारिख होई, लिखिए पुराण मंजु मस सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता, होई जलद जग जीवन जाता। कुसंगी के कारण धुआं कालिख कहलाता है और सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने में जो काम आता है वो धुआं स्याही कहलाता है। जो जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाए कुयोग सुयोग। होई कुवस्तु सुवस्तु जग, लखहि सुलक्षण लोग। सम प्रकाश तम पाख दुह, नाम भेद विधि कीन। शशि पोषक पोषक समुझे, अस जस जग अपजस दीन। जड़ चेतन जग जीव जते, सकल राममय जानी। बंदों सबके पद कमल, सदा जोर जुग पान। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राम में मानकर मैं सबके उन चरण कमल की वंदना करता हूँ। वे देव धनुज नर नाग खगे, प्रेत पितर गंधर्व। वंदो किन्नर रजनी चरे, कृपा करहु अवसर्व। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव थल जल नभवासी। सिय राम मैं सब जग जानी, करऊं प्रणाम जोरि जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उदज, जरायुज, जलचर, थलचर, नभचर जो आकाश में विचरण करते हैं सब भरे हुए हैं। इस सारे जगत को सीताराम में जान करके मैं दोनों हाथ जोड़ करके मैं सबको प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किंकर मोहू, सब मिल कर हो छाड़ छल छोहू।
निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊं सब पाही। सब लोग मुझे अपना दास समझ करके मुझ पर छल प्रपंच छोड़ करके मुझ पर कृपा कीजिए। मैं अपने बुद्धि और बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे आप सब लोगों से अपना विनती करता हूँ। करन चाहूं रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चिरत अवगाहा। सूझन एको अंग उपाऊ, मन मति रंक मनोहर पाओ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि बहुत छोटी है। मैं श्री राम जी का चरित्र अथाह है, जिसके लिए मुझे एक उपाय भी नहीं सूझता है, अर्थात मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा हैं। मति अति नीच ऊंच रुच आछी, चाहिए अमीय जग जुरई न छाछी। छमी सज्जन मोर ढिठाई, सुनी बाल बचन मन लाई। मेरी मति बहुत नीची है, बहुत छोटी है, और मैं बहुत ऊंचा करना चाहता हूँ, जिससे जो अमृत पाने की चाह है मेरी, पर जगत में जुड़ती हुई छाछ भी नहीं मिलती है। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और बाल बचन मानकर मन को लगाकर मैं प्रेम पूर्वक मेरी भाषा को सुनेंगे। जो मैं कवालक कहा तो तरी बाता, सुनई मुदित मन पित अरु माता। हसी है कोर कुटिल को बिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक तुतरा करके बोलता है तो माता पिता उसे बहुत प्रसन्न मन से सुनते हैं, लेकिन कूर कुटिल जो लोग विचार वाले होते हैं, वो दूसरों के दूसरों की भाषा में खाली दोष ही निकालते रहते हैं। उसी प्रकार से निज कबित के ही लागन नीका, सरस हो अथवा अति फीका। पर जे भनत सुनत हर साही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। अपना कहा हुआ, अपना गाया हुआ, अपनी बोली हुई बात विचार किसको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन कुछ ही ऐसे लोग हैं जो दूसरों की बात सुन करके खुश होते हैं, और बहुत से लोग ऐसे, धरती पर ऐसे बहुत से लोग नहीं हैं। जिसकी अत्यंत फीकी बात हो उसको सुनकर लोग खुश नहीं होते हैं। अपनी कविता, अपनी बात किसे अच्छी नहीं लगती, जो किन दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं। ऐसे उत्तम पुरुष और नर नारी धरती पर बहुत कम पाए जाते हैं। जग बहु नर सर सर सम भाई, जे निज बाढ़ी बढ़ई जल पाई। सज्जन सुकृत सिंधु सम कोई, देख पूरे विधु बाढ़ ही जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य भी अधिक ही हैं, जो जल पाकर अपनी बाढ़ से बढ़ते हैं, और जो समुद्र सा कोई ऐसा बिरला सज्जन होता है जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर उमड़ पड़ता है, खुश हो जाता है। भाग छोटे अभिलाष बड़े, करऊं एक विश्वास। पई है सुख सुन सुजन सब, खल करी है उपजास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है, इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुर्जन सभी हंसी उड़ाएंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंसई बकदा दूर चात कहीं, हंसई मलन खल बिमल बत कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल कौवे को कठोर कहा करते हैं, जैसे बगुले को हंस और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाली को हंसते हैं। कबित सरिक न
राम पद नेहु तिनका सुखद हास रस येहु, भाषा भनति भोरी मत मोरी, हंसबे जोग हंसे नहीं खोरी। ना तो जो कविता रसिक हैं, ना जिनका रामचंद्र के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी ये कविता सुखद रहस्यमय काम देगी, परंतु भाषा की प्रथम रचना है, दूसरे मेरे बुद्धि भोली है, इससे हंसने के योग्य ही है, हंसने में उनके कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीत न समु सामु जिनी की, तिनई कथा सुन लागी है फीकी। हरि हरि पद रथ मदिन कुतर की, तिन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। राम भगत भूषित जिय जानी, सुनिए सुजन सराह सुबानी। कभी न हो नहीं वचन प्रवीणु, सकल कला विद्या सब हीनु। कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला विद्या सब हीनु। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में रामचंद्र जी की भक्ति से पूजित करके, जान करके सुंदर वाणी की सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं कोई कवि नहीं हूँ, वाक्य रचना में कुशल नहीं हूँ, मैं तो सब कलाओं से हीन हूँ, सब विद्याओं से रहित हूँ। आकर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहाऊं लिख कागज कोरे। इसमें काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझे नहीं है, मैं सत्य कहता हूँ सादे कागज पर लिख करके, जैसे कहा जाता है, मैं सत्य कहता हूँ सादे कागज पर लिख करके। भनति मोरे सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनी है सुमति, जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, बस इसमें जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जो निर्मल ज्ञान वाले हैं वो इसको सुनेंगे। यही महारघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का नाम उदार है, जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिससे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी से जपा हमेशा जप करते रहते हैं श्री राम का नाम। भनत विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिन सोहन सो। विधु वदनी सब भांति संवारी, सोहन बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि द्वारा रची हुई अनूठी कविता है वो राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती है। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं पाती है। सब गुण रहित कुकवि कृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहाई सुनहि बुद्धि ताही, मधुकर सरिस संत अनुग्राही। यद्यपि कवित्र से कहूँ नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई भरोस मोरे मन आवा, यही कहा न सुसंग बड़प्पन पावा। धूमौ तजय सहज करुआई, अगर प्रसंग सुगंध बसाई। भनति भदेश वास्तु भल करनी बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर संग से सुगंधित होकर के अपने स्वभाव के कड़वापन को छोड़ देता है, मेरी कविता अवश्य ही बद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाला राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे मेरे मन में ये भरोसा है कि भले ही संग से भला किसी से बड़प्पन नहीं पाया है, मेरी कथा जरूर अच्छी लगेगी।
मंगल करनी कल मल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कोरे कविता सरित की, ज्यों सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगत भनत भल होई, सुजन मन भावनी। भव अंग भूत समान, मसान की सुमिरत सुहावन पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली है, कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस कविता को गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है, परंतु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से ये कविता सुंदर तथा सज्जनों को मन को भाने वाली है। जैसे शमशान की पवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र हो जाती है। प्रिय लागहि अति सबहि मम, भनति राम जस संग। दारु विचार की करे को, बंदी मलय प्रसंग। श्याम सुरभि पय बिसद अति, गुणद करहि सब पान। गिरा ग्राम में सिय राम जस, गाँव ही सुनहि सुजान। जैसे श्यामा काली गाय होने पर भी उसका दूध उज्जवल और गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। मणिमानिक मुक्ता छवि जैसी, यही गिरिरागज सिर सोहन तैसी। निपक्रीट तरुणी तनु पाई, लाहि सकल शोभाधिकाई। तैसई सुकब कबित बुध कहीं, उपजई अनत अनत छवि लहाई। भगत हेतु विद भवन बिहाई, सुमिरत सारद आवत धाई। इसी तरह बुद्धिमान लोग कहते हैं कि सुकब कविता भी उत्पन्न और कहीं से होती है, शोभा कहीं अन्यत्र पाती है। अर्थात कवि की वाणी के से उत्पन्न हुई कविता वहाँ शोभा पाती है जहाँ उसका विचार प्रचार और उसमें कथित आदर्श ग्रहण करने का अनुसरण होता है। कवि के स्मरण करते ही उसकी भक्ति के कारण सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी चली आती हैं। रामचरित सर बिनय अनुआए, सो श्रम जाय न कोट उपाय। कवि को बितयस कह दे बिचारी, गाँव ही हर जस कल मलहारी। सरस्वती जी दौड़ी आने को कि वो थकावट श्री रामचरित रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना ही दूसरे करोड़ों उपायों से दूर नहीं होती है। कवि और पंडित भी अपने हृदय में ऐसा विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्री हरि का यश ही गान करते हैं। कीन्हे प्राकत गुण गण नाना, सिर धुन गिरा लागत पछताना। हृदय सिंधु मत सीप समाना, स्वाति शारदा कहीं सुजाना। जो बर सही बर बार विचारू, होई कवित मुक्ता मन चारू। यदि इसमें श्रेष्ठ विचार रूपी जल बरसता है तो मुक्तामणि के समान सुंदर कविता हो जाती है। बुद्धिमान लोग हृदय में समुद्र, बुद्धि को सीप और सरस्वती को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। जुगत वेद पुन पोहि, रामचरित बर ताग। परिहि सज्जन विमल उर, शोभाते अनुराग। जे जन्मे कलिकाल कराला, करतब बायस बेस मराला। चलत कुपंथ वेद मग छाड़े, कपट कलेवर कलिमल भाड़े। जो कराल कलयुग में जन्मे हैं, जिनकी करनी कव्वे के समान है, जो वेश हंस का सा है और जो वेद मार्ग को छोड़कर कुमार्ग पर चलते हैं, जो कपट की मूर्ति और कलयुग के पापों के भांडे हैं। वंचक भगत कहाई राम के, किंकर कंचन को काम के। तीन महाप्रथम रेख जग मोरी,
धींग धर्म ध्वज धंधक धोरी, जो अपने अवगुण सब कहूँ, बाढ़ कथा पार नहीं लहाऊं, ताते मैं अति अलप बखाने, थोरे महु जनिया सयाने। यदि मैं अपने अवगुणों का वर्णन करने लग जाऊं तो कथा बहुत बड़ी हो जाएगी और मैं पार नहीं पाऊंगा। इससे मैंने अपने कुछ अवगुणों का वर्णन किया है, बुद्धिमान लोग थोड़े में ही समझ जाएंगे। समुझि विविधि विधि बिनती मोरी, को न कथा सुन दे खोरी, इतने ऊपर करी है जिस शंका, मोहिते अधिक ते जड़ मति ब्रंका। इतने पर भी मेरी विनती को समझ करके सुन करके जो शंका करेंगे वो मुझसे भी ज्यादा जड़मति मूर्ख और कंगाल बुद्धि के होंगे। कभी न हो नहीं चतुर कहाऊं, मत अनुरूप राम गुण गाऊं, कह रघुपति के चरित अपारा, कह मति मोर निरत संसारा। मैं कोई कवि नहीं हूँ, नहीं तो मैं चतुर हूँ, नहीं तो मेरे पास उतनी बुद्धि है कि श्री राम जी के गुण को गा सकूं, तो कहाँ श्री रघुनाथ जी के अपार का चरित्र, कहाँ संसार में आ सकती मेरी थोड़ी सी बुद्धि। जे मारुत गिर में रूड़ाही, कहूँ तू लेके ही लेके माही, समुझत अमित राम प्रभुताई, करत कथा मन अति कदराई। जिस हवा से सुमेर जैसे पहाड़ उड़ जाते हैं, कहिए तो उसके समान रुई की गिनती में हूँ मैं। श्री राम की असीम प्रभुता को समझकर कथा रचने में मेरा मन बहुत हिचकता है। शारद शेष महेश विधि, आगम निगम पुराण, नेति नेति कही जासु गुण, करहि निरंतर गान। सरस्वती जी, शेष जी, शिव जी, ब्रह्मा जी, शास्त्र वेद पुराण जिसकी कथा का वर्णन नहीं कर सकते हैं, उसकी जिनका सदा गुणगान किया करते हैं। सब जानत प्रभु